कराची में शुरू हो गई मजेदार बारिशें। क्या आप लोगों ने कभी इस बारिश से फायदा उठाया? नहीं उठाया ना? मैं आपको उठा के दिखाता हूँ। इसको कहते हैं प्लास्टिक का जार। मैं तो जार कहता हूँ, आप लोग बंडी में कह सकते हैं। भाई तकरीबन 2 घंटे में हमारे पास इतना पानी जमा हो चुका था। अब आप लोग ये सोच रहे हैं भाई ये पता नहीं क्या करने वाला है। सबसे पहले अपने पैनिक नहीं होना है। अब यहाँ में उतारने वाले बोतल का स्टिकर मैंने उतार लिया। अब डालना है पानी बोतल के अंदर। क्या आप लोग बारिश के पानी से पैसे बना सकते हैं? नहीं बना सकते, मैं बना सकता हूँ। अब देखें आगे क्या होता है। क्या मैंने एक पेपर पे लिखा रेन वाटर ओनली 500 रुपीज। आप लोग देख सकते हैं भाई कितनी फिट लग रही है बोतल। सबसे बड़ा मसला ये है कि भाई ये बोतल बिकेगी या नहीं। ओ भाई साहब, एक आंटी मिली बैठी हुई हमें। इस टाइम मेरी खुशी की इंतहा इतनी मैं बता नहीं सकता आपको। आप चलें ट्राई करते हैं आंटी ये बोतल लेंगी या नहीं। सबसे बड़ा मसला यहाँ पर ये हो कि भाई आंटी बहरी थी। अब मुझे इनको सारी बात हाथ के इशारे से बताना पड़ी। मैंने आंटी को कहा भाई कि इस पानी में बहुत सारी शिफा है, आप इस्तेमाल करें, बहुत फायदा होगा आपको। मजे की बात ये थी भाई आंटी मान चुकी है। भाई अब मैं इन पैसों से पूरा साल सुकून से रहूंगा यार। 500 महीने का मैं 1000 आप भी कमा सकते हैं।